हाय फ्रेंड्स, आज हम फिर से आ गए एक नया रेसिपी के साथ। वो है पापड़ी चाट। पापड़ी चाट बनाने के लिए जो चीज हमने यहाँ पे लिया है वो है पापड़, चाट मसाला, ब्लैक सॉल्ट, ऑनियन, बॉइल्ड पोटैटो, टोमेटो सॉस, खट्टा दही। ठीक है, ये सब देके हम कैसे बनाते हैं पापड़ी चाट आज हम देखेंगे। तो पहले हम क्या करें, इस पापड़ को ओनली माइक्रो मोड में 1 मिनट के लिए देके सेकेंगे। ऐसे करके मैं पापड़ को माइक्रो ओवन के अंदर डाल देते हैं। डाल के इसको हम माइक्रो मोड में 1 मिनट के लिए दे दिया। इसके बाद 1 मिनट के बाद हम इस सेका हुआ पापड़ को बाहर ले आए। ये पूरी तरह सेक गया। ठीक है, अभी हम ये बॉइल्ड पोटैटो के ऊपर चाट मसाला और बीट नून एक साथ मिक्स कर दिया। ओके, मिक्स करके फिर इसको हम मिक्स करके इस पापड़ के ऊपर डाल देंगे, एक एक करके डाल देंगे। ये ठीक से एक एक के ऊपर ऐसे करके डालना होगा। और ये एक जो फोल्ड किया हुआ पापड़ है, इसके अंदर हम गोरा मसाला डाल देंगे। किसी को अगर फोल्ड किया हुआ बनाने में मजा आएगा तो कोई ऐसे भी बना सकते हैं। इसके अंदर भी थोड़ा बहुत दे दिया। यहाँ पे जो खट्टा दही है इसको अच्छी तरह मिक्स कर दिया, ऐसे फेंट लिया। फेंट के ये पापड़ी चाट के ऊपर फैला दिया। अभी तो पूरा मेरा पापड़ी चाट रेडी होते जा रहा है और मेरा भी मुंह में पानी आते जा रहा है। और ये फोल्ड किया जो है, इसके बाद हम इसके ऊपर टोमेटो का सॉस दे दिया। और इसके अंदर भी डाल दिया। ये देखने में बहुत अच्छा हुआ, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। और इसके ऊपर अभी हम झुरी दे देंगे। ठीक है, जैसे पापड़ी चाट के ऊपर झुरी के बिना नहीं ठीक लगता ना। तो अभी मेरा पापड़ी चाट पूरा के पूरा रेडी हो गया। तो दोस्तों, फिर हम आज के लिए चलते हैं। टाटा बाय बाय। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई